देखो 90% लोग नहीं जानते कि यह किस चीज का पौधा है। आपको बता दें, इस पौधे की जड़ को प्राकृतिक जड़ी बूटी माना जाता है, जो दिखने में अजीबोगरीब और बेढंगी होती है। इसी वजह से इसे हाथी पैर कंद, सूरण और जिमीकंद के नाम से भी जाना जाता है। इस कंदमूल का उपयोग विभिन्न प्रकार के व्यंजनों और औषधियों में किया जाता है। इसमें विटामिन, मिनरल और फाइबर भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसी वजह से आजकल इसकी खेती बड़े जोर शोर से की जा रही है। अगर आपके आसपास यह पौधा दिखे तो इसे नजरअंदाज न करें।